जब वह छींकता है तो उसका सिर अचानक नीचे गिरता हुआ लगता है, जैसे उसने छींक के साथ अपना सिर ही गिरा दिया हो। असल में उसकी जैकेट के अंदर एक कोट हैंगर लगा होता है जिसमें सिर वाला हिस्सा काट दिया गया है और गर्दन के लिए एक जगह छोड़ी गई है। फिर 2 लकड़ियों को दोनों तरफ टेप से जोड़कर त्रिकोण जैसा बना दिया जाता है। जब वह छींकने का अभिनय करता है तो वह उस त्रिकोण के नीचे वाले हिस्से को पकड़कर ऊपर धकेलता है। इससे जैकेट के कंधे उसके कानों तक उठ जाते हैं और ऐसा लगता है जैसे उसका सिर नीचे गिर गया हो। ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए रॉक्सी ट्रेंड्स को सब्सक्राइब करके रेडी रहो।